بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگوں عزیز بھائیوں اور امت مسلمہ کے مقدس ماں بہنوں ساری کائنات میں اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بزرگ ہستیاں حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہوا کرتے ہیں جو اپنے اپنے زمانے میں سب سے زیادہ علم بھی رکھتے ہیں اور سب سے زیادہ عقل اور عقل کی روشنی بھی رکھتے ہیں اور سب سے زیادہ دور اندیش بھی ہوتے ہیں روشن خیال بھی ہوتے ہیں اور سب سے زیادہ انہیں انسانیت کی خیرخائی کا جذبہ بھی ملا ہوتا ہے اور وہ اپنی اولاد کے سب سے زیادہ بہتر فیصلے کرنے والے ہیں پوری کائنات میں اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سب سے زیادہ جو بزرگ شخصیات ہوتی ہیں اور بزرگ ہستیاں ہوتی ہیں وہ حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ان کی دانش ان کی عقل بھی سب سے زیادہ ہوتی ہے اپنے اپنے وقت میں ان کا علم بھی سب سے زیادہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے بزرگ ہستیوں کا تذکرہ فرماتے ہیں کہ یہ اپنی اولاد کے لیے کیسا سوچا کرتے ہیں قرآن مجید ہدایت کی کتاب ہے اس میں یہ تذکرے انسانیت کے لیے ہدایت ہے کہ تمہیں اپنی اولاد کے لیے کیا فکر کرنی چاہیے اور کیسی فکر کرنی چاہیے اور تمہارے ہاں اپنے اولاد کے لیے ترجیحات کیا ہونی چاہیے قرآن ہدایت کی کتاب ہے اور ان ہستیوں کا تذکرہ قرآن میں ہے ان کی زندگیاں ان کے تذکرے یہ ہدایت ہے نصائح ان میں رہنمائی ہے ان میں پیغام ہے کہ یہ اپنی اولاد کے لیے کیسا سوچا کرتے تھے اور کیا سوچتے تھے اور یہ اپنی اولاد کے لیے کیا ترجیحات رکھا کرتے تھے ان کی ترجیحات کیا تھی یوں تو ایک کافر بھی بچوں کو پڑھاتا ہے تعلیم بھی دیتا ہے اور اس کی زندگی کی ضروریات بھی خیال رکھتا ہے اور اپنے خیال میں وہ اپنی اولاد کے ساتھ خیرخائی بھی کرتا ہے
अपने ख्याल में अपने औलाद का अच्छा भी सोचता है, लेकिन काफिर क्योंकि उसके पास कुफर की जुल्मत होती है, उसके दिमाग और अकल में शिर्क की गंदगी और अंधेरा होता है, इसलिए वो अपनी औलाद के लिए सही फैसले करने से महरूम रहता है। इसलिए कि उसके पास हज़रात अंबिया अलैहिस्सलाम और ये कुरान की रोशनी, ये हिदायतनामा, ये पैगाम, ये नूर उनके पास नहीं आते। यूं तो वो भी अपने बच्चों को पढ़ाते, तालीम भी देते और अपने ख्याल में वह अपने औलाद के खैरखा भी होते, हमदर्द भी होते, वो अपने औलाद को कामयाब भी देखना चाहते हैं। लेकिन कुरान मजीद बता रहे हैं वो बेचारे अंधे हैं, अंधे हैं, उनकी अकल में रोशनी नहीं है, उनकी दानिश में समझ नहीं है। वो जो अपने औलाद के लिए फैसले कर रहे होते हैं खैरखाई के साथ, लेकिन ज्यादती और जुल्म कर रहे होते हैं अपने बच्चों, गलत फैसले कर रहे हैं, उनकी तरजीहात गलत होती है, उनके मकासिद गलत होते हैं। हज़रात अंबिया अलैहिस्सलाम वो अपने औलाद के लिए क्या तरजीहात रखते हैं, वस्वा बिहा इब्राहिम सुभानअल्लाह बनी ही व याकूब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम वो अपने बच्चों के बारे में क्या सोचते हैं, कहते हैं या बुनैया ए मेरे बेटो, ए मेरे बेटो, वस्वा बिहा इब्राहिम बनी व याकूब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ये अपनी औलाद के लिए क्या तरजीहात रखते हैं, उसका तस्करा करते हैं। इनके यहाँ तरजीहात ये होती है कि हमारे ये बच्चे अल्लाह की फर्मा बरदारी में जिए और इसका खात्मा इस्लाम वरा तमु तो ना तो मुस्लिम। इनकी सबसे बड़ी तरजीह ये होती है कि मेरे ये बच्चे इस्लाम पे जिए, अल्लाह की फर्मा बरदारी में जिंदगी गुजारें और इस पर इनका खात्मा हो। तरजीह पहली तरजीह है, आप इसे यूं भी कहते हैं, कह सकते हैं यूं भी कह सकते हैं कि वो अपने औलाद के लिए ये तरजीह रखते थे कि हमारे इन बच्चों की न खत्म होने वाली जिंदगी कामयाब हो जाए, क्योंकि वहां तो सिर्फ इस्लाम की करेंसी काम आएगी, वहां तो सिर्फ अल्लाह की फर्मा बरदारी का सिक्का चलेगा ना, वहां तो जो अल्लाह के हुक्मों पे चला वही कामयाब होगा ना। तो वो अपनी औलाद के लिए पहली तरजीह ये रखते थे कि हमारे बच्चों की न खत्म होने वाली जिंदगी कामयाब हो जाए। ये है मुसलमानों की अपने औलाद के साथ खैरखाई। अगर माँ बाप अपने औलाद के लिए ये तरजीह नहीं रखते और उनकी ये सोच नहीं है, उनकी ये सोच नहीं है, ये फिक्र नहीं है, ये तरजीहात नहीं है, तो उस मुसलमान माँ बाप की सोच अपने औलाद के लिए मुसलमानी वाली सोच नहीं है, काफिराना सोच, काफिराना सोच, गैर मुस्लिमों वाला फर्ज अमल है।
कुफार कितना तरजीहात है। अगर ये फिक्र नहीं, ये सोच नहीं, ये तरजीहात नहीं, तो उस माँ बाप की सोच और फिक्र मुसलमानों वाली नहीं, मुसलमानों वाली तरजीहात क्या सोचे उसका? कोई कह सकता है कि मैं अपने औलाद का खैरखा नबी से ज्यादा हूं, पैगंबर से ज्यादा, या मेरी अकल मेरी दानिश उनसे ज्यादा? उनकी सोच देखिए, उनकी फिक्र देखिए, उनकी तरजीहात देखिए, वो क्या सोच रहे हैं। وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بُنَيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ, मेरे बेटो अल्लाह ने तुम्हें दीन की जिंदगी दी है, दीन का दस्तूर दिया है, जिंदगी गुजारने का ये तरीका अता किया है, बस मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारा खात्मा इस दीन के साथ हो, इस इस्लाम के साथ हो, ये मेरी तरजीह है। ये फिक्र है, ये सोच है। और जिस खुश नसीब मुसलमान को अपनी औलाद के लिए ये फिक्र नसीब हो जाए, अल्लाह का शुक्र अदा करे कि उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबरों की समझ का नूर नसीब फरमाया, पैगंबरों के इल्म का नूर नसीब फरमाया, पैगंबरों के अकल और दानिश का जो नूर है उसका हिस्सा नसीब फरमाया, कुछ नसीब है वो कि उसकी भी तरजीह यह है कि मेरे बच्चे इस्लाम में जिए, मेरी तरजीह एक तो ये ना कि ठीक है मुसलमान भी रहे, लेकिन तरजीह क्या है, पैसा, दौलत, स्टेटस, वहवा, ओहदा, मनसब, हाँ इसके साथ इस्लाम भी हो तो अच्छी बात, लेकिन जहां दोनों का टकराव है वहां इस्लाम एक तरफ और ये दुनियावी तकाजे पहले। ये मुसलमानों की सोच कभी नहीं रही, ये मुसलमानों की सोच है। मुसलमानों की सोच तो ये रही है कि इस दीन के खातिर अगर अपने सारे माशी मफादात कुर्बान भी करने लगे तो बेटे कुर्बान कर देना, इस्लाम की जिंदगी ना छोड़ना, अपने तमाम दुनियावी माशी मफादात से दस्तबरदार होना पड़े तो दस्तबरदार हो जाना, लेकिन तेरी इस्लामी जिंदगी में आँच ना आए, इसलिए कि तेरा जीना ही इस्लाम के लिए है। मेरी तो सबसे बड़ी फिक्र ही यही है कि तेरा खात्मा इस्लाम पे हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ करवाए अपनी औलाद के लिए, रब्बाना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादी ग़ैरी ज़ी ज़र्इन इंदा बैतिकल मुहर्रम रब्बाना लियुक़ीमुस्सलाह फ़ज़अल अफ़्फ़िदतन मिनन नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यश्कुरून। ए अल्लाह, मैं अपने बाल बच्चों को तेरे घर के पास छोड़ के जा रहा हूं और बजाय यहां जिंदगी का कोई नक्शा नहीं, ना इंसान, ना इंसान की जात, ना जिंदगी की कोई समाज, ना कोई माशी शक्लें, कुछ भी नहीं है, तेरे भरोसे पे छोड़ के जा रहा हूं। लेकिन मेरी चाहत यह है कि जब बना रही होगी मुस्तरा तेरे फर्माबरदार, तेरी बंदगी करने वाले हो, तेरी बंदगी करने वाले हो। अगली बात,
ए अल्लाह माश भी इनकी ज़रूरत है, आप अपने कुदरत से उसका भी इंतजाम फरमा दो। पहली तरजीह तेरी फर्मा मरदारी, माश की जरूरत भी पूरी कर दे अल्लाह, इस माश से भी ये तेरा शुक्र करने वाले। पहली तरजीह मुसलमान की कि मेरी औलाद की न खत्म होने वाली जिंदगी कामयाब हो। ये चीज हमारे सोचने की है कि मुसलमानों के यहां जो घर की जिंदगी होती है वो पहली दरसगाह होता है, पहला तालीमी इदारा होता है, पहला तालीमी इदारा होता है, पहली दरसगाह होता है, माँ बाप उस दरसगाह के उस्ताद हुआ करते हैं। घर पहली दरसगाह, पहला तालीमी इदारा, माँ बाप उसके पहले असातिज़ा, छोटे बच्चों को जब निसाब दिया जाता है उसमें तस्वीर होती है, क्योंकि तस्वीर से बात जहन में जल्दी बैठती है। बच्चों को बचपन में चीजें समझाई जाती हैं, लेकिन किससे? तस्वीर से। उनकी जो किताबें होती हैं उसमें भी तस्वीर ज्यादा होती है कि बच्चों के जहन में बात तस्वीर से जल्दी बैठ जाती है। कागज पे, किताब में, सौकात ब्लैक बोर्ड पे तस्वीर के जरिए बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो घर की इस पहली दरसगाह में माँ बाप की शक्ल में जो जिंदगी की तस्वीर है ना, इससे बच्चे बहुत कुछ सीख रहे होते हैं। घर के इस पहले तालीमी इदारे में जो माँ बाप की शक्ल में अमली तस्वीर है ना, इससे बच्चों के जहन में बहुत कुछ बैठ रहा होगा। बच्चा अपनी मादरी जबान में बात कर रहा है, अब ये मादरी जबान इसने कौन से स्कूल में जाके पढ़ी, कहां ट्यूशन लिया, कौन से सेंटर में गया ये जबान सीखने के लिए? सब जानते हैं इसे ये पहली दरसगाह में सिखाई गई। घर पहला तालीमी इदारा, वहां से इसने सीखी है और इतनी जल्दी सीख गया। हाँ भाई, इसलिए सीख गया कि तस्वीर से आदमी जल्दी सीखता है, जल्दी नक्काली करता है, उस जैसा करने की जल्दी कोशिश करता है। तो भाई उस दरसगाह में बच्चे सिर्फ जबान नहीं सीखते, उसके जहनों में उस दरसगाह से और भी बहुत कुछ आता है। तो अगर वाकई माँ बाप की तरजीह है कि मेरे बच्चे इनके खरबों साल का कैरियर सरमल जाए और इनकी जिंदगी इस्लाम और इनका खात्मा ईमान पर हो, तो बताइए फिर घर का माहौल कैसा होगा, घर की दरसगाह कैसी होगी, घर का माहौल कैसा होगा, घर के तस्करे कैसे होंगे, घर की फिक्र कैसी होगी, घर के माहौल कैसा होगा। तो फिर तो मुसलमानों के घर ऐसे होते हैं भाई जैसे अल्लाह के घर मस्जिदें हुआ करते, फिर तो मुसलमानों के घर ऐसे होते, फिर तो मुसलमानों के घरों की जिंदगी ऐसी होती है जैसे अल्लाह के घरों में गुनाह करना मुश्किल होता है।
कोई कर भी ले तो छुप के, जैसे अल्लाह के घर में नेकी करना आसान हो जाती है माहौल जो होता है, ऐसी मुसलमानों के घरों में गुनाह करना मुश्किल हो जाता है, नेकी करना आसान, इसलिए कि नेकी का माहौल जो है। नेकी का माहौल जो, यही पहचान होती थी मुसलमानों और हिंदुओं के घरों के दरमियान कि ये मुसलमानों का घर है, इसलिए कि इन घरों में नेकियों का नूर है। ये हिंदुओं का घर है, इसलिए कि वहां गुनाहों की जुल्मत है। ये पहचान होती थी। जब घर साथ साथ होते थे, आबादियां साथ साथ होती थी, तो मुसलमानों के घर नेकियों के नूर से पहचाने जाते थे और कुफार के घर गुनाहों की जुल्मत से पहचाने जाते थे। वहां से गुनाहों की आवाजें आती थी, मुसलमानों के घरों से नेकियों की आवाजें आती थी, पहचान होते। मुसलमानों की खुशियों का रंग और होता था, कुफार की खुशियों का रंग और होता था। मुसलमानों की महाफिल मजालिस उसका रंग और होता था, कुफार की मजलिसें महफिलें और रंग की होती थी। इसलिए कि दोनों की तरजियात बहुत फर्क था। लेकिन अब ये सब खल्त मत, खल्त मत इसलिए हुआ मेरे अजीजों, मुसलमानों के माँ बाप मुसलमानों की औलाद के लिए वो तरजीहात रही नहीं जो मुसलमानों की हुआ करते थे, जो पैगंबरों की हुआ करते थे, जो अल्लाह की बुजुर्ग हस्तियों की हुआ करती थी, आज मुसलमानों की वो तरजीहात नहीं। ये तरजीहात रही या मुनय्य अक़्मिस्सलाह, ये मेरे प्यारे बेटे, ये अल्लाह के बुजुर्ग हस्ती कह रही है अपने बच्चे से, ये मेरे प्यारे बेटे या मुनय्य, ये मेरे प्यारे बेटे, ये कुरान है, कुरान उस बुजुर्ग हस्ती का तज़किरा अल्लाह ने कुरान में किया, बल्कि उस सूरत उस बुजुर्ग की हस्ती का नाम, उस नाम से कुरान की सूरत उतारी। अपने बेटों से कह रहा या बुनैया अक़्मिस्सलाह, ए मेरे बेटे नमाज का एहतमाम किया, नमाज कायम किया करो, पढ़ो नहीं कायम किया करो, पढ़ने में और कायम करने में फर्क है, पढ़ ली मुक्त मिला ना मिला, एहतमाम हुआ नहीं हुआ। और सुभान अल्लाह, नमाज का कायम करना यह है कि वो माहौल ऐसा बन जाए कि उस माहौल में नमाज छोड़ना मुश्किल हो जाए, उस माहौल में नमाज छोड़ना मुश्किल हो जाए। यह बुरैया, ये मेरे प्यारे बेटे, ला तुशरिक बिल्ला इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेटे शिर्क न करना, बहुत बड़ा जुल्म, बहुत बड़ी नाइंसाफी, शिर्क न करना। तो औलाद के हक में आज मुसलमानों की तरजीहात क्या है? पहले घर की दरसगाहें उजड़ती हैं, पहले घर की दरसगाहें उजड़ती हैं, वहां के जो असातिज़ा होते हैं माँ बाप उनकी तरजीहात गलत होती हैं, फिर सोसाइटी और माशरे के जो तालीमी इदारे होते हैं वो फिर उजड़ते हैं, फिर वहां गंदगियां फरोग पाती हैं, फिर उन तालीमी इदारों के नाम से गंदगी और बेहयाई फैलती है। लेकिन पहले घर की दरसगाह खराब हुई, माँ बाप की तरजीहात गलत हुई,
जिसका नतीजा यह है कि आज बच्चे तालीमी इदारों में महफूज नहीं, नशे से, बदकारी से, फहाशी से, दीन बेजारी से, दहरियत से, लादीनी से आज मेरे बच्चे बच्चियां महफूज नहीं। लेकिन ये नौबत पहले जब नहीं आती, सबसे पहले घर की तरसगाह खराब होती, घर की तरजीहात गलत हो जाती है, तब ये बेदीन इदारे आबाद हो जाते हैं, इन्हें मुसलमानों के औलादे मिल जाती हैं, मुसलमानों के नौजवान इन्हें मिल जाते हैं। जब मुसलमानों की तरजीहात गलत हो जाए, माँ बाप की अब तरजीह ही नहीं है कि मेरे बच्चा इस्लामी जिंदगी गुजारे, यूं तो एक काफिर भी अपने बच्चे को तालीम देता है भाई, वो भी अपने बच्चे के लिए अच्छा सोचता है, वो भी अपने बच्चे को कामयाब देखना चाहता है, लेकिन उसमें कुफर की जुल्मत होती है। वो कामयाब देखना चाहता है 60-70 साल तक, 80-90 साल तक, उससे आगे उसकी आंखें अंधी है, उसे आगे उसका दिल अंधा है, उससे आगे का उसके पास नूर और रोशनी नहीं है। तो समझ में आता है कि काफिर अपने बच्चों को 60-70 साल में कामयाब देना चाहता है, लेकिन मुसलमान को क्या हो गया, मुसलमान को आज क्या हो गया? ये अपने बच्चों को इस बेदीनी का ईंधन क्यों बना रहा? ये अपने बच्चे बच्चियों के ईमान और शर्म हया को खतरे में डाल रहा, इसे क्या हो गया? ये बेसोचे समझे इस बेदीनी की फिजा में अपने बच्चों को फेंक रहा, इसकी तरजीह आप गलत। इस दुनिया में इसकी नकद सजा मिलती है, नकद सजा, जब इसके बच्चे अल्लाह के फरमाबरदार नहीं होते और नफ्स और ख्वाहिशात के परस्तार होते हैं और नफ्स और ख्वाहिशात की जिंदगी गुजारते हैं, अल्लाह ताला के फरमाबरदार नहीं होते, इस दुनिया में सजा मिलती है। ये औलादें जब अपने माँ बाप को देखती हैं कि वो इसकी ख्वाहिशात के रास्ते में रुकावट हैं, तो ये अपने माँ बाप के भी दुश्मन बन जाता है, ये अपने माँ बाप पर जुल्म ढाने में भी तरद्दुद नहीं करते। वो तो अल्लाह का फरमाबरदार होगा तो माँ बाप का फरमाबरदार होगा, लेकिन जब वो नफ्स परस्त है, ख्वाहिशात की जिंदगी गुजारना चाहता है, उसका आदि बन चुका है, अब उसमें इसका अम्मा रुकावट बने, इसकी अम्मा रुकावट बने, वो भी इसकी नजरों से गिर जाएगी, वो भी इसकी नजरों से गिर जाएंगे, वो भी इसकी नजरों में हमीर, और ये जालिम उन पर भी जुल्म ढाने में जरा भी कोताही नहीं करेगी, तरद्दुद नहीं करेगी, जालिम बनेगा उन पर। इस दुनिया में सजा मिलती है, कसूर हुआ ना कि जो मेरे घर की दरसगाह थी उसका तालीमी निसाब भी, निसाब तालीम भी ठीक नहीं था, निजाम तालीम भी ठीक नहीं था। निसाब तालीम क्या था? और वो निसाब जबरी था, जबरी इख्तियारी नहीं था, जबरी था कि सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये उसकी जबान से कहलवाओ, सबसे पहले इन्हें अल्लाह की मार्फत सिखाओ,
सबसे पहले इन्हें अल्लाह की हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत इनके दिलों में बैठाओ, ये निजामे तालीम था। निजामे तालीम उस घर का ये है कि उस घर में अल्लाह की नाफरमानी मुश्किल हो जाए, उस घर में अल्लाह की फरमा बरदारी आसान हो जाए, निजाम भी ऐसा घर का। उस घर के निजाम में अल्लाह की नाफरमानी की कोई गुंजाइश नहीं। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अन्फुसकुम वा अहलीकुम नार। तुम क्या वाकई अपने औलाद से खैरखाई रखते हो और तुम्हारा बच्चा आग की तरफ जा रहा हो तो बताइए तुम क्या पलंग पे लेटे रहोगे, दस्तरखान पे खाना खाते रहोगे, दोस्तों में बातें करते रहोगे? ना ना, अगर तुम वाकई अपने औलाद से मोहब्बत और प्यार करते हो और तुम्हें पता लग जाए कि तुम्हारी औलाद आग की तरफ जा रही है, तुम्हारी नींदें हो जाएंगी, तुम्हारी भूख खत्म हो जाएगी, दोस्तों में बैठे सुकून से बातें करने वालों का सुकून खत्म हो जाएगा, जब तक कि अपने बच्चे और बच्चियों को उस खतरे से महफूज न कर लो चैन नहीं आएगा। ऐसे ही हो। अब अल्लाह मियां कह रहे हैं ईमान वालों को अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, तुम अपने घर वालों को, अपने बच्चों को, अपने आप को आग से बचाओ। अब बताइए दुनिया में कौन सा ऐसा दौर मुसलमानों पे गुजरा है कि मुसलमानों के बच्चे आग की तरफ जा रहे हों और मुसलमान उसमें बचाने में सुस्ती कर रहे हों, या मुसलमानों ने गफलत इख्तियार की हो, या मुसलमानों ने लापरवाही की हो? कभी ऐसा नहीं। फिर ये क्यों कहा कुरान? कुरान ने इसलिए कहा कि तुम उन असबाब से, जो असबाब इन्हें आग की तरफ ले जाने वाले हैं, उनसे अपने बच्चे बच्चियों को बताओ। बताइए कोई जहरीली दवा खिला दे तो क्या कहा जाएगा? कातिल। जहरीली दवा खिलाने वाला क्या कहेंगे उसे? कातिल। हालांकि उसने बराह रास्त नहीं मारा, दवा के जरिए मारी, ऐसी दवा दी जो उसे मौत का सबब बनी, तो ऐसे शख्स को कातिल कहते। ऐसी अगर मेरे घर के बच्चे, घर की औलाद गुनाहों की तरफ जा रहे हैं जो जहन्नम में और आग में जाने का जरिया है, तो मुसलमानों से कहा तुम अपने बच्चों और बच्चियों को इस आग से बचाओ, अगर तुमने नहीं बचाया तो तुम भी इस जुल्म में बराबर के शरीक हो, इस कत्ल में बराबर के शरीक हो, इस हलाकत में बराबर के शरीक हो। अगर कल तुम्हारे बच्चे और बच्चे बेदीनी की वजह से हलाक हो गए तुम भी बराबर के शरीक हो। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नार, अपने बच्चे और बच्चियों को गुनाहों से बचाओ, ये आग की तरफ ले जाने वाली चीज। ये औलाद के साथ खैरखाई नहीं भाई, जुल्म है, ज्यादती और नाइंसाफी है। तो सबसे पहले घर की शक्ल में जो तालीमी इदारा है उसका निजाम खराब हो, ये तरबियत का उजड़ गई, यहां तवज्जुहात खत्म हो गई, यहां तरजीहात बदल गई। तरजीहात ही नहीं, ठीक है आप अपने बच्चों के अच्छा खाना, अच्छा पहनना, उनके जरूरियात का ख्याल रखते हैं, जरूर कीजिए, लेकिन इन सबसे बढ़कर उनकी जरूरत तो यह है कि उन्हें अल्लाह की दीन की कितनी रजा मिल जाए।
उन्हें अल्लाह के दीन की कितनी जजा मिल रही है, ये फिक्र कितनी है। बाकी खाना खिलाना, लिबास पहनाना, जिंदगी की जरूरियात पूरी करना, ये तो हिंदू भी कर लेता, ये तो एक सिख भी कर लेता, ये एक ईसाई और यहूदी भी कर लेता है। इसमें मुसलमान पे कौन हक मुतकाल है? इसमें मुसलमानों की कौन सी शान है? मुसलमानों की शान तो ये थी कि वो अपनी औलाद का बहुत दूर का सोचा करता था, बड़ा दूर अंदेश हुआ करता था। मुसलमान बड़ा रोशन ख्याल हुआ करता था। उस जिंदगी को सामने रखकर इसकी तरजीहात और इसके फैसले हुआ करते थे। किस बुनियाद पर ये रिश्ते करता है अपने बच्चियों के? पर मैं यहूदी दौलत देख, ईसाई सिर्फ हुसन देखते हैं, मुसलमान इतना कम अकल नहीं होता। मुसलमान अपने बच्चियों और बच्चियों के जब रिश्ते करने लगता है तो दीन देखता है, हया देखता है, ईमान देखता है, मुसलमान ही देखता है। लेकिन बताइए ना, आप क्या पूछते हैं? क्या पढ़ा हुआ है, कितना कमाता है, घर कैसा है, रहता कहाँ है? ये नहीं देखेगा कि मुसलमानी कितनी है। फिर कहते हैं हम मुसलमान हैं। सारे तौर तरीके, सारी तरजीहात तो हैं गैर मुस्लिमों वाली, और फिर कहते हैं बड़े भाई अल्लाह की मुसलमानों की तरजीहात तो सारी गैर मुस्लिमों की तरह है। मियां, दीन कहां देखा आपने? आपने अपनी औलाद के लिए दीन कहां देखा? आपकी पहली तरजीह अल्लाह का दीन है, वो तो आपके फैसलों में नजर आएगा, वो तो आपके तर्ज अमल में नजर आएगा, वो तो आपके घर में नजर आएगा। आप किस चीज को तरजीह दे रहे हैं? सिर्फ नमाज काफी नहीं, सिर्फ रोजा रखना काफी नहीं है। इस औलाद का भी मां बाप पे हक है। ये औलाद अल्लाह की तरफ से नेमत भी है, आजमाइश और इम्तिहान भी है कि मुसलमान मां बाप अपनी इस औलाद का कितना हक अदा करता है। ये नेमत भी है, इम्तिहान भी है, आजमाइश भी है, क्या तरजीह है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि आदमी इब्ने आदम का बेटा दुनिया से चला जाता है, लेकिन सुभानअल्लाह औलाद अच्छी छोड़ के गया, औलाद अच्छी छोड़ के गया तो इसके नेकियों का तोशा इसे मिलता रहता, इसे सदका जारिया ये मिलता रहता, इसका ये नेकियों का सिलसिला जारी रहेगा। लोग दुकान में सरमायाकारी करते हैं, फैक्ट्रियों में सरमायाकारी करते हैं, जमीनों में सरमायाकारी करते हैं ताकि नफा आए करते हैं, लेकिन मुसलमान अपनी औलाद की जमीन पे सरमायाकारी करता है ताकि इसका नफा खरबों साल तक आए। मुसलमान दूर अंदेश है, सिर्फ दुकान पे नहीं करता, सिर्फ फैक्ट्री और जमीन पे नहीं करता, उसे पता है आंख बंद हो जाएगी सब यही रह जाएगा, वारिस उसके मालिक बन जाएंगे। वो औलाद की जमीन पे सरमायाकारी करता है, उसे अल्लाह वाला बनाता है, उसे नेक बनाता है, अल्लाह का दीन उसका मकसद बनाता है, उसमें सरमायाकारी करता है, तो यूं उसको नफा खरबों साल तक आएगा। हमें
हमेशा का कर्म नफा है। औलाद को नेक बना, उसको इल्म ऐसा पढ़ा दिया, उसे दीन ऐसा पढ़ा दिया, उसे कुरान ऐसा पढ़ा दिया, जब तक उसके पास वो दौलत है, वो दौलत उसके पास जो हमेशा रहेगी, अजर भी हमेशा माँ बाप को मिलेगा। तो मेरे अजीज हो, औलाद के लिए तरजीहात सही हो। दीन मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी तरजीह है और मेरे घराने की सबसे बड़ी तरजीह है। इसके साथ अल्लाह ताला दुनिया की शक्ल में अपना फजल फरमा दे, अल्लाह ताला शुक्र। इसके साथ साथ दुनिया की नेमतें मिल जाए, अल्लाह ताला इनाम। लेकिन अगर उसमें कोई कमी पेशी आ भी गई लेकिन दीन में कमी नहीं आने दी, ये खुशनसीब आदमी, ये कामयाब आदमी है, ये अपनी जिंदगी करने कामयाब हो गया, इसने बड़े मुबारक फैसले किए, दीन तरक्की। भाई पैगंबर तो यही कहते हैं, अल्लाह के रसूल तो यही कहते हैं, उन्हें अपने औलाद के लिए तो यही सबसे पहली तरजीह है। वस्सा बिहा इब्राहीम बनीहि व याकूब या बनिया इन्ना अल्लाह अस्तफा लकुम अद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। मैं तो देखना चाहता हूं कि तुम फर्मा बरदार रहो और अल्लाह की फर्मा बरदारी पर तुम्हारा खात्मा हो। हम तो ये चाहते हैं, हमारी सबसे बड़ी चाहत ये है, हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है। ये पैगंबरों की बुलंद सोच है, ये उनकी जिंदगी की तरजीहात है। तो मेरे अजीजों, गलत तरजीहात पर अल्लाह से तौबा की जाए। औलाद के सिलसिले में जो गलत फैसले हो रहे उस पर तौबा की जाए, वरना ये औलाद कल बार जाए खुदाबंदी में सवाल करेगी, सामने खड़ी हो जाएगी कि जब हम बचपन में इस घर की दरसगाह में थे हमें ये बुनियादी सबक नहीं पढ़ाया गया, हम जब बचपन में इस तालीमी इदारे में थे हमारी सही रहनुमाई नहीं हुई। बाज पुरुष हो ये सवाल होगा, ये फरीजा है, ये फर्ज है। औलाद की नेकी की तरबियत, औलाद की नेकी पे तारीफ, औलाद की दीन की तरबियत, ये फर्ज है। बेटा हो या बेटी, ये फर्ज है, माँ बाप फरीजा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अर्रजुल अर्रजुल राय अला अहली बैती, आदमी अपने घर वालों पे निगरान होता है। वकुल्लुकुम राय, तुम में से हर एक निगरान, वकुल्लु राय मसूलुन अन रईयती, और हर निगरान से अपने मातहतों के बारे में बात पूछ होगी, हर निगरान से अपने मातहतों के बारे में बात पूछ होगी। ये जिम्मेदारी पूरी की, इनका हक अदा किया, हर निगरान से बात पूछ होगी। अल्लाह ने जिम्मेदारी दी, तो मेरे अजीजों, घर का माहौल, घर की जिंदगी, औलाद, बड़ों को अल्लाह ने उसका जिम्मेदार बनाया है, उसका जिम्मेदार बनाया है। और ये तब पहली दरसगाह तामीरी होती है, तामीरी होती है, तरबियती होती है, उससे माशरे की नेकी पे बुनियाद पड़ती है। घर पूरे सोसाइटी की पहली इकाई है, पूरे माशरे की जो इमारत है
उसकी पहली ईंट है, अगर यही खराब हो जाए फिर माशरा कैसे ठीक होगा, फिर सोसाइटी कैसे ठीक होगी। और ये हर माँ बाप की जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला भाई हमें दीन की सही समझ नसीब फरमाए और जिंदगी के सही तरजीहात की समझ नसीब फरमाए। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك اللهم اجعل خير أمورنا آخرنا وخير أملنا خواتمنا وخير أيامنا يوم نلقاك فيه اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت يا أرحم الراحمين جو کچھ کہا سنا عمل کی توفیق نصیب فرما ایمان والی عافیت والی صحت والی زندگی نصیب فرما اے مولا کریم اپنے فضل سے ہمیں اپنے بچے بچیوں کی صحیح معنی میں تربیت کی توفیق سلیقہ طریقہ نصیب فرما ہمارے بچے بچیوں کو اپنا بھی والدین کا فرما بردار بنا اولادوں کی نافرمانیوں سے آزمائشوں سے محفوظ فرما اے مولا کریم اولاد کی تعلیم و تربیت میں جو کوتاہیاں ہوئیں اپنی رحمت سے محفوظ فرما اے اللہ ایمان کے لحاظ سے ترجیحات بنانے کی توفیق نصیب فرما یا ارحم الراحمین ہمارے بچے بچیوں کو نیکوں سے محبت نصیب فرما نیکیوں سے مناسبت نصیب فرما برائیوں سے محفوظ فرما شریروں سے محفوظ فرما بری صحبت سے محفوظ فرما یا ارحم الراحمین اپنے فضل سے انہیں دنیا عافیت والی نصیب فرما اور آخرت کامیابی والی نصیب فرما یا ارحم الراحمین ہمیشہ ہمیں لقمہ حلال عطا فرما اپنے بچے بچیوں کو ہمیشہ حلال کھلانے کی توفیق نصیب فرما ہمیں حرام سے محفوظ فرما حرام ذرائع سے اور حرام آمدنی سے محفوظ فرما اے مولا کریم جو نعمت مال کی شکل میں تیری عطا کردہ نعمت ہے اس کو صحیح معنی میں اور صحیح راہوں پہ اور صحیح طریقے سے خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرما اسراف سے محفوظ فرما اے مولا کریم رسم و رواج سے محفوظ فرما نام و نمود سے محفوظ فرما یا ارحم الراحمین اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہمیشہ نعمتوں بھری زندگی نصیب فرما نعمتوں میں شکر گزاری عطا فرما اپنی فرما برداری عطا فرما نعمتیں دینے کے بعد مولا چھن جانے سے محفوظ فرما عافیت کے بعد پریشانیوں سے محفوظ فرما صحت کے بعد روزی امراض سے محفوظ فرما اے مولا کریم تمام بیماروں کو صحت کاملہ شفا عاجلہ نصیب فرما ہمارے پیارے جو دنیا سے جا چکے ان کے آخرت کی منزلیں آسان فرما ان کی کامل بخشش فرما ہمیں بھی اس گھڑی سے پہلے پہلے سچی توبہ کی توفیق نصیب فرما اے مولا کریم ہمارے دلوں کی سختی کو دور فرما سچی ندامت نصیب فرما اپنے فضل سے مولا کریم تقوی پہ استقامت عطا فرما اپنے فضل سے اپنے کرم سے مولا کریم پوری امت اسلامیہ پہ رحم فرما اہل اسلام کو نیک صالح قیادت نصیب فرما اے مولا کریم دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما غزہ اور فلسطین کے بھائیوں کی اے مولا مدد اور نصرت کی شکلیں پیدا فرما قبلہ اول کی حفاظت میں جو ان کی قربانیاں شہادتیں اے مولا اپنے شایان شان انہیں بلند قرب کا درجہ نصیب فرما اپنے قرب کا اعلیٰ درجہ عطا فرما اے مولا کریم ان کی مدد اور نصرت کی نئی نئی شکلیں پیدا فرما ان کے دلوں میں سکینہ نازل فرما
ऐ मौलाए करीम उनके कुर्बानियों के बदौलत हमें ईमानी हरारत नसीब फरमा, मुसलमानों में इस्लामी वहदत अता फरमा, मुसलमानों में दीनी बेदारी पैदा फरमा। ऐ मौलाए करीम जो मुसलमानों में रंग नसल वतन इलाके और मुल्क और वतन और फिरका परस्ती की वजह से नफरतों का बीज हो रहे और मुसलमानों में बेहयाई और बेदीनी को फ़रोग दे रहे, अहले इस्लाम को शर से महफूज फरमा। ऐ मौलाए करीम मुसलमानों को उनके फितनों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन मुसलमानों में इस्लामी अखुव्वत को जिंदा फरमा, इस्लामी भाईचारा आम फरमा, नफरतों की शक्लों से मुसलमानों को महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन हमारे मुल्क को सलामती अता फरमा, या नेकी और खैर की और तामीर की कुव्वतों को गलबा नसीब फरमा, या ईमान हिदायत की फिजाओं को आम फरमा। मौलाए करीम दीन की खिदमत की जितनी शक्लें जो तेरे यहाँ मकबूल हैं सभी की हिफाजत फरमा, काम करने वालों की मदद और नुसरत फरमा, मसाजिद की मदारिस की मकादिम की और अल्लाह की हिफाजत फरमा, अपने प्यारों की अजमत मोहब्बत सोहबत नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رحمتك يا